नमस्कार, आप देख रहे हैं मिथिलांचल का पहला डिजिटल न्यूज़ नेटवर्क मेरा गांव मेरी धरोहर। मैं हूं आकाश मिश्रा और आपको लेके चले हैं मधुबनी जिला के अंतर्गत कलुआही प्रखंड के कपड़िया गांव, जहां इस वक्त भव्य काली मां की पूजा अर्चना की जा रही है। और ये कहते हैं कि हिंदू धर्म में कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि पर काली चौदस का पर्व मनाया जाता है। काली चौदस का पर्व माँ देवी काली को समर्पित है। इस दिन माता काली की विशेष पूजा की जाती है और जीवन में सुख समृद्धि की प्राप्ति के लिए प्रार्थना की जाती है। और यही प्रार्थना और यही पूजा अर्चना हम आपको दिखा रहे हैं लाइव वीडियोस यहाँ कपड़िया गांव में, जहाँ लगातार भक्त यहाँ पर दर्शन के लिए आ रहे हैं और बहुत ही सुंदर दृश्य देखने को मिल रहा है। कलवाही प्रखंड के कपड़िया गांव है और यहाँ काली पूजनोत्सव पर आज से ठीक 3 दिन पहले भव्य कलश यात्रा गाजा बाजा के साथ निकाली गई थी। इस कलश यात्रा में 151 कन्याओं ने भाग लिया। इस दौरान लोग कपड़िया, भलनी, कपड़िया, कलवाही हो चौक होते हुए 4 किलोमीटर की दूरी तय करके जीवस नदी पर पहुंचे थे और बहुत ही सुंदर यहाँ पर दृश्य देखने को मिला था। कलश में पवित्र जल भरकर जीवस नदी के तट से जल भरकर कलश को वापस कपड़िया काली माता स्थल पर रखा गया था। बहुत ही सुंदर दृश्य है। मैं आपको मंदिर के परिसर के अंदर लेके जा रहा हूँ। आप लगातार बने रहिए मेरा गांव मेरी धरोहर के साथ। हम यहाँ मंदिर परिसर में पुरोहित से भी बात करेंगे, यहाँ के जो अध्यक्ष जी हैं उनसे भी बातचीत करेंगे। आप लगातार हमारे साथ जुड़े रहिए मेरा गांव मेरी धरोहर के साथ। बहुत ही भव्य नज़ारा है। देखिए जयकारा कैसे लग रही है माँ की, जय जयकार हो रही है, कैसे यहाँ पे काली माँ की जय की गूंज चल रही है। पूजा पद्धति के बारे में बताइए। काली मंदिर में पूजा हो रहा है, कब से हो रहा है? जन कल्याण काली पूजा समिति अहाँ सब लोकनि के हार्दिक अभिनंदन करैत अछि। पूजा में विधि विधान सब पूजा होइ छै। 2008 सँ अखन सब पूजा होइ छै। 2008 सँ अखन धरि 15 वर्ष भऽ गेल। 2022 में 15 वर्ष आब जे है पूजा पठैत सब विधि विधान से होइए। पाठ जे छै कंटिन्यू दिन राति 24 घंटा पाठ होइए। जाहिमे हमर सभक पूजा के विधान मात्र 4 दिन दीपावली से लऽ कऽ लास्ट एहि बेरक पूजा 24 तारीख से शुरू भेल और 27 तारीख के समाप्त भऽ जायत आ विसर्जन भऽ जायत। 27 तारीख के शाम में हमसब हुनकर भसान करै छी। माँ जगदम्बे के आरजू विनती कऽ कऽ हुनका आदर पूर्वक पोखरिमे प्रवाह करै छियनि। राम जानकी पोखरि छै, बस ओहि जगह हमरा लोकनि प्रवाह करै छियनि आ विदाई कऽ कऽ हमसभ सात मूर्तिके पूजा कऽ रहल छी। बहुत धूमधामसँ पूजा होइत अबैत अछि आ एहि बेर कने विशेष धूमधामसँ पूजा हमसभ केलहुँ हेँ। ई सब सहयोग हमर ग्रामीण, हमर गाँवके जनता धूमधामसँ पूजा करै छथि। सब जाति मिलकऽ हमसभ एकत्रित छी आ पूजा कऽ रहल छी। एहिमे कोनो द्वेष भावनाके कोनो तरहक कलह क्लेश नहि छै। एहिमे हमसभ बहुत नीक जकाँ पूजा कऽ रहल छी। हमरा ई ग्रामीण एहि बेर अध्यक्ष बनौलथि। हम एहिमे ग्रामीणके धन्यवाद दै छियनि जे ई हमरा माँ कालीके पूजा करऽके समय देलथि। एहिके लेल जे है से हम बहुत बहुत धन्यवाद छी। सिंह हमर नाम भेल, गाँव कपड़िया भेल। आइए अब हम बात करते हैं मंदिर के पुरोहित से, जानते हैं जो श्मशान के अंदर बना हुआ ये काली का मंदिर है उसके बारे में। जी आप। श्मशान काली, श्मशान में ई मंदिर स्थापना छै आ जाहि दिनसँ ई काज, आइ 15 साल भऽ गेलै, जाहि दिनसँ शुरू भेलै ताहि दिनसँ गाममे प्रगतिए प्रगति छै, जाहि लऽ कऽ लोकके श्रद्धा विशेष छै आ कतहुसँ केओ आबि कऽ जे मनोमानसा रखै छै से सभटा एहिठाम पूरा होइ छै। ताहि लऽ कऽ लोकके श्रद्धा इलाकाके बड्ड पर बढ़ि गेल छै। भगवतीके